दोस्तों ये लड़की मुझे कैसे बनाया देखने के बाद आप भी चौंक जाओगी। हाँ अरे बाप रे बहुत ही नींद आ रही है। बाप रे बाप, अरे ये लड़की मुझे क्या कर रही है? अरे लड़की मुझे उठा के ले जा रही है, बचा लो मालिक। ये लड़की चुपचाप मेरे मालिक के सामने रख दे, मेरे को घर जाना है। बाप रे बाप, लड़की मेरे शरीर को काट के क्या बना रहा है? अरे अरे बचा लो मालिक, ये लड़की तो राक्षस है। कसम से लड़की, इस गुनाह के लिए ऊपर वाले तुझे कभी माफ नहीं करेगा और अगले जन्म में तू खीरा पैदा होगा। अरे बाबा रे बाबा, इस लड़की का बेकार टैलेंट देखकर तो मुझे हंसी आ रही है। कहाँ मेरे हरा भरा शरीर को बेकार से जहाज बना दिया है। ओ माय गॉड, ये लड़की तो अब मुझे खाने वाली है। दोस्तों मेरी आत्मा की शांति के लिए